बोला ना बच गया कसम से। मैं अचानक की वीडियो बना रहा था। ये देखो जी लिंकर बंटू रोड में ही, ये देखो जी पानाला खड्ड में बादल फट गया है। बहुत बुरी तरह तबाही हो गई है। तबाही तबाही जिसको बोलते हैं, खतरनाक तबाही। जान माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है, बस सिर्फ गाड़ियाँ